आहुरी बन्या जल बढ़िबो। फ्रेंड्स आपण मन तो जानते बर्तमान ओडिशा रे बन्या जारी रही तो से पुरी जिला बाद पड़नी। पुरी जिलार निमापड़ा जो रही धनुआ नदी पाखवर्ती अंचल तलिया अंचल पानी बन्या हो तो आम जा गोटे पोल्ट्री फार्म को जा देखा केमती रही तो पानी माड़ी जाइए पोल्ट्री फार्म भितर तो जोटा कि धनुआ नदी कूल अवस्थित से पोल्ट्री फार्म रही तो देखा बन्या कौन बहुत गुड़े परिस्थिति एपटे उपजी जो आम एपट निमापड़ा एरिया पटे बहुत कुकुड़ा फार्म रे पानी मारी जाइए जो कुकुड़ा थिला से माने बहुत क्षति सही आ गोटे गोटे फार्म कंपनी तरफ से सीट करा जो एरिया फ्रड होनी से एरिया को सीट करा गोटे पोल्ट्री फार्म को मोर सांगर कुकुड़ा फार्म पानी पशि तो देखिए रास्ता ऊपर केते पानी अच्छी तो देखु 28 दिन बाद पानी सब पशिगला देखिए कुकुड़ा फार्म भितर पानी पशिगला आउ अनेक किसी अंचल बहुत 3 फुट 4 फुट उंचारे पानी कुकुड़ा फार्म रे पशि कुकुड़ा सब केते बहुत क्षयक्षति घटी यहाँ रही पुरी जिलार निमापड़ा अंचल भितर कुकुड़ा फार्म रही निमापड़ा एरिया तलिया अंचल तो आपण एरिया रे जदि कुकुड़ा फार्म पटे पानी पशि कि नहीं निश्चिंत कमेंट करंतु वीडियो रे देखि करथबे पानी एटा सकाळ 11टा बेलर परिस्थिति पानी आस्ते आस्ते फार्म भीतर पशुची तो किछि घंटा पर पूरा फार्म रे पानी पशि जीवो। तो फ्रेंड्स वीडियो यदि भल लगी निहाती भाव में लाइक करंतु आ कमेंट करंतु आपन के एरिया रे बन्या होइछि कि नहीं तो फ्रेंड्स रहउछि पुणी देखा हबो नुआ एक एपिसोड रे नुआ एक टॉपिक नै आसीबी तो विदाय दियंतु धन्यवाद।